ये आवाज तो आप लोगों ने सुनी होगी। पेटीएम पर 1 रुपए प्राप्त हुए। बट क्या आप जानते हैं कि ये पेटीएम के लिए कितना फायदेमंद है? पेटीएम इस साउंड बॉक्स के लिए 125 रुपए पर मंथ चार्ज करता है फ्रॉम द रिटेलर एंड 80 लाख साउंड बॉक्सेज हैं ऑल ओवर इंडिया में। मतलब कि पेटीएम हर साल 1200 करोड़ रुपए की रेवेन्यू जनरेट करता है इन साउंड बॉक्सेज के सब्सक्रिप्शन से। एंड एक्सपेक्ट तो ये भी किया जा रहा है कि अगले कुछ सालों में ये नंबर 3 से 4 गुना बढ़ जाएगा। एंड क्या आपको पता है कि इस साउंड बॉक्स से अभी तक कितने ट्रांजेक्शन हो चुके हैं? आपको सुनकर हैरानी होगी बट अभी तक इस साउंड बॉक्स से 5 बिलियन ट्रांजेक्शन ऑलरेडी हो चुके हैं।